डिगे अथरू ने मोरा दे चन कमली दे से दा कोठे चढ़ गया होरा दे। सुनंदा जी ताड़ी तारीफ ने माइक तो दूर हो गया मैं, पर सच है तुसी बहुत नैचुरल आर्टिस्ट हो, तुसी जो किया बड़ा नैचुरल किया, मैं दसन की लोड़ भी नहीं पी कि करो। सयानी गुप्ता उन्हों का काम भी, क्योंकि अं तो पंजाबी अपने की तारीफ करनी है, पर उन्होंने जबरदस्त काम किया जी बंगाली हीरोइन सी, कमाल का काम किया। सानू शूट च प्रॉब्लम कोई नहीं आई, रिदम वॉइस हर चीज़ अवेलेबल कराता, सानू प्रॉब्लम आई पोस्ट प्रोडक्शन च, टाइम बहुत घट सी साढ़े कोले, बहुत घट टाइम जल्दी जल्दी प्रिंट कढ़िया, वो थोड़ी वो चीज़ हैगी है, बस उन्हें ठीक होकर आनगी। सो अमरिंदर गिल भाजी होनी कमाल दे अपने हीरो ने साढ़े गिने चुने हीरो, सो उन्होंने एक बहुत वड्डी ऑडियंस है। बस यही कहूँगा जी, मतलब रूट लाइनस ने जिदा नाड़ा खून लैके जांदियां ने, वो जे रुक जाण ते मैनूं लगदा भी इंसान की जिंदगी रुक जूगी बस, है ना। बट चैलेंजिंग जॉब आ, आपां गड्डी चलाउने आ, दो तीन घंटे चलाउणी पै जावे तो बुरे हाल हो जाते हैं, वो बेचारे बारह बारह सोलह सोलह घंटे चलाउंदे ने। थैंक पंजाब प्लस टीवी, और ऑडियंस नूं मैं यही कहना चाहवांगी कि बहुत बहुत ज़्यादा अच्छी मूवी है, लाइक बींग अ यंग एस्टर सबनों देखनी चाहिए है। वेलकम एंड सत श्री अकाल, चैनल पंजाब प्लस टीवी तुसी देख रहे हो, ते अज आपां पहुंचे होए आ फिल्म मित्रां दा चल्लिया ट्रकनी दे प्रीमियर ते, जिसकी कहानी नूं लिखिया गया राकेश धवन जी दे वल्लों, ते खास गल है कि उन्हां दे वल्लों इस फिल्म नूं डायरैक्ट भी किया गया, जिसका बेसब्री दे नाल दर्शकों के वल्लों इंतजार किया जा रहा है। तुहानूं दस दिंदे आ कि इस दे विच अहम किरदार अदा किए गए अमरिंदर गिल, सुनंदा शर्मा, सयानी गुप्ता ते नाली हरदीप गिल जी दे वलो, ताओ फिल्म देखते हैं ते करते हैं फिल्म दी स्टार कास्ट दे नाल गलबात। ਡਿਫਰੈਂਟ ਕਨਸੈਪਟ ਹੈ, ਪਹਿਲਾਂ ਨਾ ਭਾਅ ਜੀ ਫਿਲਮਾਂ ਦੇ ਜਦੋਂ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ 'ਤੇ ਆਉਣੇ ਆ ਕਹਿਣਾ ਪੈ ਜਾਂਦਾ, ਮੂੰਹ ਮੱਥਾ ਚੱਲ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ, ਆਪਾਂ ਵਿਸ਼ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਪਿਆਰ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਸਕਦੇ ਜਾਂ ਕ੍ਰਿਟਿਸਿਜ਼ਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆਪਦੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦਾ, ਹੈ ਨਾ। ਪਰ ਇਹ ਫਿਲਮ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਬਹੁਤ ਵਾਕਈ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ, ਟੂ ਡਿਫਰੈਂਟ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਲਚਰ ਐਕਸਪਲੋਰ ਕੀਤੇ। ਸਭ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਗੱਲ ਮੈਨੂੰ ਪੱਤਰਕਾਰ ਨੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਿਆ, ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਦਿਲ ਦੀ ਤਾਰ ਜੁੜਦੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਰਹੋ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਦੈਟਸ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ ਜੀ। ਸਰ ਮੇਰੀ ਪਹਿਲੀ ਫਿਲਮ ਸੀ ਗੋਲਕ ਗੁਗਨੀ ਬੈਂਕ ਦੇ ਬਟੂਆ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਲਈ ਵੀ ਨੋਮੀਨੇਟ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਡਾਇਲੋਗ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਹੁੰਦਾ ਜੀ, ਮੈਂ ਜੋਕ ਨਹੀਂ ਲਿਖਦਾ ਭਾਈ, ਮੈਂ ਨਾ ਗੱਲ 'ਚੋਂ ਗੱਲ ਕੱਢਦਾ, ਗੱਲ 'ਚੋਂ ਗੱਲ ਕੱਢਦਾ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਟਾਈਮ ਲੱਗਦਾ ਪਰ ਉਹ ਨੈਚੁਰਲ ਨਿਕਲਦਾ, ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਰਿਲੇਟ ਕਰਦੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਵਰਗੇ ਲੋਕ ਬੈਠੇ ਆ, ਐਂ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕੋਈ ਫਿਲਮ ਚੱਲ ਰਹੀ, ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ। ਬੜਾ ਇੱਕ ਪੇਨ ਹੈ, ਰਿਦਮ ਬੋਇਜ਼ ਦਾ ਥੈਂਕ ਯੂ, ਕਾਰਜ ਭਾਈ ਦਾ ਥੈਂਕ ਯੂ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕੀਤਾ। ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਟਰਾਈ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕੰਟਰਾਸਟ ਕਲਚਰ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਹਰਿਆਣੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ, ਬਟ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਨਹੀਂ ਗਿਆ, ਨਾ ਐਡਿਟ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਬਿਠਾਇਆ ਗਿਆ, ਨਾ ਪੋਸਟ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ, ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਫਿਲਮ ਦਾ ਪ੍ਰਿੰਟ ਦਿਖਾਇਆ ਗਿਆ, ਬਿਕੋਜ਼ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਰ ਸੈਡ ਇਟਸ ਓਵਰ ਮਨੀ ਐਂਡ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਰ ਘੱਟ ਹੀ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋਏਗਾ, ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਰਿਲੀਜ਼ ਕਰਨਾ, ਐਂਡ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਪੋਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਐਂਡ ਬਹੁਤ ਵਾਹੀਆਤ ਪ੍ਰਿੰਟ ਰਿਲੀਜ਼ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਵਾਰੀ ਭਾਈ ਨੇ ਯਕੀਨ ਕੀਤਾ, ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰਕੇਸ਼ ਉੱਥੇ ਬੰਬੇ ਬੈਗ ਕੀ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਟਰੱਸਟ ਕੀਤਾ ਯਾਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਆਹ ਰਿਜ਼ਲਟ ਸਾਹਮਣੇ, ਜਾਂ ਤਾਂ ਲਓ ਜਾਂ ਨਾ ਲਓ ਯਾਰ, ਵਿੱਚ ਵਿੱਚ ਵਾਲੇ ਕੰਮ ਨਾ ਕਰਾਇਆ ਕਰੋ ਪਲੀਜ਼, ਬਹੁਤ ਪੇਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸਰ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਕੋਈ ਬੋਲ ਸਕਦਾ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਪੂਰੇ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕੋਈ ਕੰਟਰੋਵਰਸੀ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਸਾਫ਼ ਇਮੇਜ, ਸਾਫ਼ ਦਿਲ ਬੰਦਾ, ਕਿਆ ਕਰੈਕਟਰ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ, ਦੇਖਿਆ ਤੁਸੀਂ, ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਡਰਾਈਵਰ, ਕਿਆ ਨੈਚੁਰਲ ਮਜ਼ਾ, ਉਹ ਵੀ ਔਰਗੈਨਿਕ, ਮੈਂ ਵੀ ਔਰਗੈਨਿਕ, ਇਹੀ ਸਾਡਾ ਤਾਲਮੇਲ ਹੈ ਜੀ। ਸੁਨੰਦਾ ਬਹੁਤ ਟੈਲੈਂਟਡ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟੈਲੈਂਟਡ ਕੁੜੀ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਮੈਨੂੰ ਮਿਹਨਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਪਈ, ਜੋ ਮੈਂ ਲਿਖਿਆ ਸੁਨੰਦਾ ਨੇ ਬਿਨਾਂ ਪੁੱਛੇ ਬਿਨਾਂ ਦੱਸੇ ਉਹੀ ਪਰਫੋਰਮ ਕੀਤਾ ਜੋ ਮੈਂ ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਇਮੈਜਿਨ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਉਹ ਕਮਾਲ ਦੀ ਆਰਟਿਸਟ ਆ। ਸੁਨੰਦਾ ਜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਤਾਰੀਫ ਇਹਨੇ ਮਾਈਕ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਂ, ਪਰ ਇਹ ਸੱਚ ਹੈ
ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਨੈਚੁਰਲ ਆਰਟਿਸਟ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਕੀਤਾ ਬੜਾ ਨੈਚੁਰਲ ਕੀਤਾ, ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਣ ਦੀ ਲੋੜ ਵੀ ਨਹੀਂ ਵੀ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰੋ। ਸਰ ਬੰਬੇ ਦੇ ਆਰਟਿਸਟ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਜੀ ਜੀ, ਸਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਉਹ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋ ਸਰ। ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਆਏ ਸੀ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸਕ੍ਰਿਪਟ ਕਾ ਹੈ, ਸਕ੍ਰਿਪਟ ਕਾ ਹੈ, ਸਕ੍ਰਿਪਟ ਕਾ ਹੈ। 6 ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਸਕ੍ਰਿਪਟ ਮੰਗਾਂਗੇ, ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਵੀ ਨਾ ਦਿਓ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਸਟਾਈਲ ਵੱਖਰਾ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਲਈ ਸਕੂਲਿੰਗ ਹੈ, ਬਿਨਾਂ ਸਕ੍ਰਿਪਟ ਦੇ ਸ਼ੂਟਿੰਗ ਕਿਵੇਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਉਹ ਪ੍ਰੇਜ਼ ਹੀ ਕਰ ਰਹੇ, ਬੰਬੇ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਕੋਲਾਂ ਆ ਰਹੀਆਂ, ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਆ ਰਹੀਆਂ ਜੀ। ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਈਡ ਤੇ ਮੰਗਣਾ ਸਰ ਕਿਹੜੇ ਜੀ? ਸਰ ਇਹ ਮਹਾਨ ਬੰਦੇ ਨੇ, ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਲੋ ਇੰਟਰਵਿਊ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰੋ। ਪਰ ਬੜੀ ਵਧੀਆ ਗੱਲ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਿਆਜੀ ਸ਼ਿੰਦੇ ਔਰ ਸਿਆਨੀ ਗੁਪਤਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਵੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਆਪਣਿਆਂ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਜਿਹੜੀ ਬੰਗਾਲੀ ਹੀਰੋਇਨ ਸੀ ਕਮਾਲ ਦਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਔਰ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਨੇ ਵੀ ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਕਮਾਲ ਦਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ। ਔਰ ਇਹ ਪੰਜਾਬੀ ਅਤੇ ਬੰਗਾਲੀਆਂ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਵੰਡ ਵੇਲੇ ਵੀ ਦਰਦ ਹੰਢਾਇਆ ਸੀ ਅਤੇ ਹੁਣ ਹਾਸੇ ਵੀ ਇਕੱਠੇ ਹੰਢਾਏ ਨੇ, ਅਤੇ ਇਹ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਫਿਲਮ ਹੈ। ਬੜੇ ਚਿਰਾਂ ਬਾਅਦ ਪੰਜਾਬੀ ਸਿਨੇਮੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਫਿਲਮ ਆਈ ਆ। ਸਾਊਥ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ਹਿੱਟ ਕਰਦੇ, ਅਤੇ ਇਹ ਫਿਲਮ ਨੇ ਹੁਣ ਟਰੱਕ ਡਰਾਈਵਰ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਆਮ ਗਰੀਬ ਤਬਕਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਤੇ ਵੀ ਵੇਖਿਆ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਕਿ ਅਮਰਿੰਦਰ ਗਿੱਲ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੀਰੋ ਲੱਗੇ ਹੋਣਗੇ। ਉਹ ਇੱਕ ਟਰੱਕ ਡਰਾਈਵਰ ਗਰੀਬ ਗੁਰਬੇ ਗੁਰਬਤ 'ਚ ਰਹਿ ਰਿਹਾ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਹੀ ਲੱਗਾ, ਉਹ ਲੱਗੂਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿ ਇਹ ਤਾਂ ਯਾਰ ਸਾਡਾ ਹੀ ਬੰਦਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀ ਰਾਕੇਸ਼ ਧਵਨ ਜੀ ਨੇ ਫਿਲਮ ਬਣਾਈ ਹੈ, ਕਾਰਜ ਜੀ ਨੇ, ਰਿਦਮ ਬੋਇਸ ਨੇ, ਹਰਦੀਪ ਗਿੱਲ ਦਾ ਕੰਮ ਕਮਾਲ ਦਾ, ਸਾਡੇ ਥੀਏਟਰ ਦੇ ਭਰਾ ਨੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰੋਂ, ਔਰ ਮੈਂ ਗਦ ਗਦ ਹੋ ਗਿਆ, ਸਲਿਊਟ ਟੂ ਹਰਦੀਪ ਆਲਸੋ। ਸਾਰੇ ਐਕਟਰਾਂ ਨੇ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਇੱਕ ਐਕਟਰ ਵੀ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਮੇਰੇ ਸਮੇਤ ਜਿਹਨੇ ਮਾੜਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ। ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਵਿੱਚੇ ਗਏ ਸੋ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਫਿਲਮ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਵੇਖ ਲਈ ਹੈ, ਅਤੇ ਸਿਰਾ ਗੱਲਬਾਤ ਆ, ਝਗੜ ਭੁੰਡੀਆਂ ਪਈਆਂ, ਕਮੇਡੀ ਵਾਲੀਆਂ, ਇਮੋਸ਼ਨ ਵਾਲੀਆਂ, ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਆ ਭਾਅ ਜੀ, ਚਾਹੀਦਾ ਚਾਹ, ਚਲੋ ਜਿਹੜਾ ਭਾਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਜਾ ਨਾ ਬਾਲੀਵੁੱਡ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਜਾ ਕੇ, ਉਹ ਬੜਾ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਸੀਗਾ, ਆਨੰਦ ਸੀਗਾ। ਸੋ ਬਹੁਤ ਕਮਾਲ ਦੀ ਫਿਲਮ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਵੇਖ ਲਈ ਹੈ, ਸਿਰਾ ਗੱਲਬਾਤ ਆ, ਬਾਕੀ ਮਗਰਾਂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਲੱਭ ਲਿਆ ਤੁਹਾਡਾ ਫਰਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਓਗੇ ਵਾਕਈ ਇਹ ਫਿਲਮ ਵੇਖਣ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਹ ਪਿਛਲੇ 2 ਮਹੀਨਿਆਂ ਤੋਂ ਸਾਰੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ਰਜਨੀ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈਆਂ, ਸਾਰੀਆਂ ਚੰਗੀਆਂ ਆ ਰਹੀਆਂ, ਪਰ ਵੇਲ ਨਹੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਪ ਸ਼ਸ਼ੋ ਬੰਦ ਪੈ ਗਏ ਵੀ ਕਿਹੜੀ ਵੇਖੀਏ ਕਿਹੜੀ ਛੱਡੀਏ। ਸੋ ਇਹ ਫਿਲਮ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲੜੀ 'ਚ ਅਲੱਗ ਕਿਸਮ ਦੀ ਬੜੀ ਵਧੀਆ ਫਿਲਮ ਹੈ, ਇਹ ਮੈਂ ਉਹ ਵਾਲੀ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਵੀ ਸਾਡੀ ਫਿਲਮ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੈ, ਵਾਕਿਆ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੋਗੇ ਤਾਂ ਖੁਦ ਜਾਣ ਜਾਓਗੇ, ਮੈਲੋਡੀ ਖਾਓ ਖੁਦ ਜਾਣ ਜਾਓ। ਸਰ ਇਹਦਾ ਪਾਰਟ 2 ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖੋ ਜਦੋਂ CMP ਕੀਤੀ ਨਾ ਸੋਚਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਾਰਟ ਬਣਾਵਾਂਗੇ, ਪਰ ਉਹਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਲੱਗਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਵੀ ਬੰਦੇ ਦਾ ਕੀ ਹੋਊਗਾ ਗਾਂ ਜਾ ਕੇ। ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਸੱਤੇ ਦੇ ਜਵਾਕ ਕਿਵੇਂ ਦੇ ਹੋਣਗੇ, ਬੰਗਾਲੀ ਬੋਲਣਗੇ ਜਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਣਗੇ, ਉਹ ਕਲਕੱਤੇ ਜਾਊਗਾ ਸੋਨਿਆ ਤੇ, ਸਭ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਮੈਨੂੰ। ਤੇ ਪਾਰਟ ਤੁਸੀਂ ਸਪੋਰਟ ਕਰੋ, ਬਣੇਗਾ, 2-3 ਬਣਨਗੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਵੈਜੀਟੇਰੀਅਨ ਆ, ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ ਜਵਾਕ ਉੱਠਦੇ ਵੈਜੀਟੇਰੀਅਨ ਹੋਣ, ਮੈਡਮ ਨੂੰ ਲਾਵਾਂਗੇ ਆਪਾਂ, ਸਾਡੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਸਾਗ ਸੂਗ ਤੇ ਲਾਵਾਂਗੇ। ਚਲੀਏ ਜੀ, ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਿਲਮ ਦੇ ਲਈ, ਹੁਣ ਪੂਰੀ ਦੀ ਪੂਰੀ ਫਿਲਮ ਦੇਖ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਵੱਡੀ ਸਕਰੀਨ ਤੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਿਓ, ਹੈ ਨਾ। ਸੋ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੀ ਲੱਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਵੱਡੀ ਸਕਰੀਨ ਤੇ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਲਮ ਦੇਖਦੇ ਆ ਨਾ ਸ਼ੂਟ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ, ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੋਟਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਬਹੁਤ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਲੱਗੀ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੇ ਮੈਂ ਜਿੰਨਾ ਕਹੀ ਜਾਵਾਂ ਉਹੀ ਘੱਟ ਹੈ, ਇੰਨੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਇਹ ਮੇਰੇ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ, ਮਜ਼ਾ ਆ ਗਿਆ ਫਿਲਮ ਵੇਖ ਕੇ ਸਰ, ਮਜ਼ਾ ਆ ਗਿਆ। ਇਹ ਜਿਹੋ ਜਿਹਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੰਸੈਪਟ ਸਿਰਜਿਆ ਨਾ ਪੰਜਾਬ 'ਚ, ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਕਿ ਮੈਂ ਹੁਣ ਕਹਿ ਕੇ ਵੀ ਹਟਿਆ ਕਿ ਸਾਊਥ ਵਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਜੋੜਦੇ, ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀ ਸਿਨੇਮੇ 'ਚ ਮਾਈਨਸ ਸੀ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਜੋੜਨ ਦੀ ਗੱਲ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਟਰੱਕ ਡਰਾਈਵਰਾਂ ਨੂੰ, ਬਾਕੀ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਹਿ ਲਓ ਡਰਾਈਵਰਾਂ ਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ, ਇਹ ਕੰਸੈਪਟ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਦਿੱਤਾ ਅਤੇ ਮੈਂ ਦੇਣਦਾਰ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਲਈ, ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਸ਼ਾ ਲਈ
इन्ना सोहना सब्जेक्ट बनाया, कमाल। थैंक यू सो मच। अजकल लोग सिनेमा भी फॉलो करते हैं, सिनेमा का फर्ज बनता है, हसाओ कोई चक्कर नहीं, पर नाल माड़ी माड़ी समाज की गल भी करो ना जी। हाँ। बनती है। बहुत मुबारकबाद सर, बहुत ही सोहनी फिल्म है ना, आप हुणे देख के निकले हैं। सो तुसी की कहना चाहोगे, क्योंकि शूट के टाइम बहुत सारिया प्रॉब्लम्स भी आदि हैं, तो उन्होंने सारिया चीज़ों के बारे की कहोगे? सानू शूट च प्रॉब्लम कोई नहीं आई, रिदम वॉइस हर चीज़ अवेलेबल कराता, सानू प्रॉब्लम आई पोस्ट प्रोडक्शन च, टाइम बहुत घट सी साडे कोले, बहुत घट टाइम च जल्दी जल्दी प्रिंट कढ़िया, वो थोड़ी चीज़ हैगी है, बस उन्हें ठीक होकर आनगी है। तो बहुत देखो मैं जो कहना सी, मैं फिल्म च कहता हूँ, तुम प्लीज़ लोगों को कहो सो अपने चैनल के जरिए ट्रकों वाले दो शब्द कहने की कहोगे? ट्रकों वाले मैं एक गल ही वारी वारी कह रहा, देखो जी प्रीमियर जिन्हें भी लोग आते हैं ना, चाहे फिल्म माड़ी हो चंगी हो, सब कहें वाह वाह वाह, मैं वो गल नहीं करनी, ये सारे जो बोल रहे दिलों बोल रहे, इन्होंने जो देखे दिलों देख के बोलिया। मैं एक डायलॉग वारी वारी कह रहा कि मेरे डैडी ट्रक ड्राइवर है, मेरे चाचे दोवें ट्रक ड्राइवर है, वो गल कहते कि जो सा टाइम से ना बेटा, पुराने टाइम से जो ड्राइवर ने कितने जाना तो लोगों ने कहना ड्राइवर साहब आए पानी पुनी दो भी मंजा दो, कहता हूँ कितने जाने ना लोग कहें ओए गड्डी बना कर, इंसल्ट मतलब इज्जत नहीं करते। तो ट्रकों बिना देश किमें चलेगा दसो, मैं लॉकडाउन च देख ही लिया, दुद्ध नहीं पहुँच रहा, समान नहीं पहुँच रहा, बिकॉज ऑफ ट्रकों करके, ड्राइवर इज्जत करनी चाहिए यार, वो भी इंसान ही है। मैं यही कहना चाहना भी पंजाब जो कोई फिल्म बना सकते तो राकेश धवनी ड्राइवर से, क्योंकि इन्हों उन्हों का दर्द पता से, बहुत सोहना कंसैप्ट लिखा, बहुत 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 मुबारक। दीदार जी इस वे अपने नाल उन्होंने नाल खास गलबात करेंगे फिल्म के बारे, सब तो पहले तो सत श्रीकाल और बहुत बहुत मुबारकबाद, तो फिल्म के लिए इन्नी सोहनी फिल्म का तुम हिस्सा रहे हो। सो मैं यही पूछना चाहूँगी कि सब तो पहले तो तुम ट्रकों वाले बारे दो शब्द बोलने हो, की बोलना चाहोगे उन्होंने जिंदगी तो ट्रकों वाले बारे? ट्रकों वाले साड़ी जिंदगी का हिस्सा तो है ही, और समाज का एक बहुत व्डा हिस्सा ने। जे अज मान लो ट्रांसपोर्ट बंद हो जाए तो कुछ नहीं होना, ट्रांसपोर्ट तो बिना ना सानू फूड पहुँचना, ना कोई भी चीज़ पहुँचनी, भी हर चीज़ ट्रांसपोर्ट ना रिलेट आ। सो ट्रकों वाले का साड़ी जिंदगी से साड़े समाज बहुत वड्डा हिस्सा ने, सो सानू ऑलवेज इन्हां नू रिस्पैक्ट देनी चाहिए, और इन्हां दे नाल ही साड़ा जिहड़ा जीवन है वो वधिया तरीके नाल चल रहा। जे ट्रांसपोर्ट च कदी भी कोई प्रॉब्लम आवे तो सब तो पहलो ये समझ लो भी बहुत सारिया चीज़ा जिहड़ियां स्टॉप हो जाणगियां, कारोबार बंद हो जाणगे। सो बहुत चंगा लगता है ना जो इन वधिया फिल्मों का आप हिस्सा बनते, जो तो इस फिल्म की ऑफर गई तो सब तो वधिया फिल्म के केड़ी चीज़ लगी सी? फिल्म रिदम बॉयज़ दे नाल मेरी फस्ट फिल्म सी, सो अमरिंदर गिल भाजी होनी कमाल दे अपना हीरो ने, साढ़े गिने चुने हीरोआं दे विच, सो उन्हां दी एक बहुत वड्डी ऑडियंस है। सो राकेश धवन भाजी होना दे नाल मैं पहलों ही बहुत सारिया फिल्मां कीतियां सीगियां, सो इन्होंने किरदार मैंने दस्या सीगा भी इदा का किरदार आ, सो थैंक यू उन्होंने कि उन्होंने मेरे से ट्रस्ट किया, कोशिश की आप भी किरदार जिदा का उन्होंने सोचा सीगा निभाने। सो फिल्म देखते हुए तुम देखा होगा कि हूटिंग होंगे हुई नज़र आई है ना, ताड़ियाँ पैदा नज़र आई हैं, क्योंकि कॉमेडी बहुत ही ज़्यादा सोहनी सी फिल्म के। सो तुम हूँ पूरी की पूरी फिल्म वड्डी स्क्रीन पर देखी है, की चीज़ा थोड़े नोटिस के आए, क्योंकि आप जो शूट करते हैं ना तो बहुत सारिया चीज़ा होंगे आप नहीं पता होंगे, जो पूरी की पूरी फिल्म देखते हैं तो चीज़ा निकल के सामने आदि हैं, तो सब तो वधिया कि चीज़ लगी? मैनू तो फिल्म बहुत प्यारी लगी, मतलब मैनू की सारी ऑडियंस में प्यारी लग रही, क्योंकि सवेर की फिल्म तो रिलीज़ हो चुकी सी, सो कमाल दे इमोशंस ने विच कॉमेडी बाकमाल, किरदारा नू इन्ने वधिया तरीके ना, मतलब उन्होंने सस्पेंस बनाया आ कि एंडली मूवमेंट तक सानू पता ही नहीं लग रहा भी एक्चुअल जी होना की आ। सो ये बहुत वधिया कि स्क्रीन प्ले तो एड्डी जदी जी पकड़े राकेश भाजी ने बनाई, सो वो ऑडियंस नू बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। सिरा गलबात जानते जानते दर्शकों को अपने चैनल के जरिए की कहना चाहोगे, मैसेज की देना चाहोगे? सो ये बहुत डिफरेंट सिनेमा है, बहुत फैमिली फिल्म है, एक्चुअल बहुत प्यारा सिनेमा है, नैचुरल सिनेमा, सो सारे वेखना चाहिए, सारे पसंद आऊगा, बहुत वधिया लगेगा। शुक्रिया, तो बेस्ट विशेस फिल्म के लिए, थैंक यू सो मच। सो जरनैल सर इस वेले अपने नाल है, जिन्हों का इस फिल्म के एक अजिहा किरदार देखने को मिला जो साढ़े सारे के लिए ही एक सरप्राइज़ सी। सो सर सब तो पहला तो बहुत बहुत मुबारक है तुम्हें फिल्म के लिए कि बहुत सोहनी जी फिल्म का तुम हिस्सा बने हो, है ना। सो मैं चाहूँगी कि फिल्म के बारे अगर तुम दो गल्लां बोलनिया हो, क्योंकि हुण पूरी की पूरी फिल्म देख के तुम वड्डी स्क्रीन पर बाहर निकले हो, तो की कहना चाहोगे? हाँ जी, कहना तो यही जी, फिल्म बनाई है, चलो परमात्मा ने भाग लाए आ, सारे लोगों ने पसंद की, ऑडियंस ने पसंद की फिल्म। बाकी हमेशा जदों भी कोई टॉपिक चूज़ करता रिदम बॉयज़ एंटरटेनमेंट तो
डिफरेंट टॉपिक होंदा, ये भी बड़ा वखरा टॉपिक सीगा, एक एहो जे किरदार दी कहानी है, सारे जानदे ट्रक ड्राइवर्स दी लाइफ दे उत्ते है, उहनां दी जिंदगी दे कुछ पहलुआं नूं छूया असी, सारे नहीं छूए गए बट जिन्हें भी छूए आ चलो मतलब ऑडियंस ने बड़ा एक्सेप्ट किया, ये बड़ी खुशी है सानूं। सो ट्रकों वाले की जिंदगी ते अगर कुछ बोलना होवे की बोलना चाहो? बस यही कहूँगा जी, मतलब रूट लाइनस ने जिदा नाड़ा खून लैके जांदियां ने, वो जे रुक जाण ते मैनूं लगता भी इंसान की जिंदगी रुक जूगी बस, है ना। बट चैलेंजिंग जॉब आ, आपां गड्डी चलाउणे आ, दो तीन घंटे चलाउणी पै जावे तो बुरे हाल हो जाते हैं, वो बेचारे बारह बारह सोलह सोलह घंटे चलाउंदे ने, है ना। तो लोग यह नहीं कि सारे नैगलैक्ट करते हैं, पर कुछ बंदे कहते ड्राइवर इदा, पर ड्राइवर की असल जिंदगी तुम वेखनी हो तो फिल्म वेखियो। हाँ जी, जिदा कि तुम कहना कि ट्रकों वाली की लाइफ भी चैलेंजिंग होंगी, मैं लगता हर एक चीज़ ही करनी चैलेंजिंग होंगी, वो अदाकारी होवे भावें, है ना। तो जिस तरीके का किरदार इस फिल्म के देखने को मिले, वो सब के लिए सरप्राइज से, है ना। सो शूटिंग के दौरान कोई चीज़ा अजिहियां सी जो तुहाडे लिए चैलेंजिंग रही हो? देखो, हर चढ़ता सूरज नवा चैलेंज लैके चढ़ता, तो जे प्रॉब्लम्स ही ना हो शूटिंग दे सैट दे उत्ते ते साड़ी लोड़ ही नहीं उत्ते फिर, है ना। असी बैकअप टीम दे विच आ कि जदों कोई प्रॉब्लम पैंदी उत्ते पहुँचना हुंदा सी, यार हाँ जी की होया दसो, है ना। सो एक्टिंग करन दा मौका मिलिया मैनू इहदे विच, इह मेरी खुशकिस्मती आ। बाकी करैक्टर मेरा थोड़ा डिफरेंट सीगा, दाढ़ी नूं काला करना सीगा, तो बट मैं एक गल दस देनी चाहुंदा कि मैं परमानेंट दाढ़ी ना कभी काली कीती, ना मैं कभी करनी, वो तो कज्जल हुंदा जिहड़ा कुड़ियां अखां चलाउंदियां ने, है ना, कज्जल जिहड़ा हुंदा, वह कज्जल जिहा ला लईदा सीगा, वो शाम को दाढ़ी धो ली सी उतर जाता सीगा, दाढ़ी काली नहीं मैं की, बस वो कज्जल लाया सी करैक्टर वास्ते, बस हाँ जी। क्रिएट करन दे लई करैक्टर नूं सिर्फ उदां दा सी ना, थोड़ा ड्राइवर का करैक्टर सीगा, तो उदां सॉरी ड्राइवर कहना सॉरी मकैनिक का, सो सारा पसंद किया, बड़ा वधिया लगा जी। सो जाते जाते दर्शकों की कहना चाहोगे फिल्म के बारे? कहना चाहूँगा जी, फिल्म बनाई है थोड़े के मतलब असी पेश की है, बेनती हुण इह आ कि तुसीं प्लीज़ इस फिल्म नूं वेखण आओ। इस फिल्म दी स्टार कास्ट अपने नाल है, सो सब तो पहला तो सत श्री अकाल मैम, और बहुत बहुत मुबारकबाद कि इन्नी सोहनी फिल्म का तुसीं हिस्सा बने। या थैंक यू सो मच, लाइक टूडे आई एम फीलिंग ऑन क्लाउड 9, लाइक आई एम वेरी लकी टू बी अ पार्ट ऑफ दिस मूवी। जदों तुहानूं इस फिल्म दे विच किरदार अदा करन दे लई किया गया सी, तां उस वेले की रिएक्शन सी? या वैन आई जस्ट लाइक गॉट अ कॉल फ्रॉम द डायरेक्शन टीम, लाइक देयर इज अ करैक्टर ऑफ सेकंड लीज मदर, तो I was thinking के फिर नहीं रिदम बॉयज, ओ येस ग्रेट, आई डू डेफिनेटली के रिदम बॉयज एंटरटेनमेंट का हिस्सा बनना, और इन्नी अच्छी स्टार कास्ट नाल स्क्रीन शेयर करना ऑब्वियसली। सो सारे दे नाल काम करन दा तुहाडा एक्सपीरियंस मैं जरूर जानना चाहूँगी, किस तरीके का एक्सपीरियंस रहा था? एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा अच्छा सी, क्योंकि लाइक कई बार होंगे ना किसी सैट पर थोड़ा जहाँ आउट ऑफ प्लेस फील करते हैं, बट इस तरह का कुछ भी नहीं सी। लाइक जो भी अमरिंदर सर ने सैट पर आना, ओ सत श्री अकाल मैम होर किदा सब ठीक है, तो लाइक वी ऑल फील वेरी एनर्जैटिक कि यार लाइक उन्ना लाइक ही सो हम्बल परसन कि बिल्कुल ही नहीं लग रहा सी, कि पहला लग रहा सी ना कि थोड़ा जहा हों एक हैजीटेशन जी एज अ आर्टिस्ट, बट सुनंदा शर्मा मैम लाइक जो भी उन्होंने देखना, ओ मैम यू आर लुकिंग अमेजिंग, मतलब इस तरह का माहौल सीगा, बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल फील करवा रहे से सी सारे। शूट के दौरान कोई चीज़ा चैलेंजिंग सीगियाँ तुहाडे लई अदा करनिया? ओके, आई जस्ट शेयरिंग विद यू एन लाइक फनी मोमेंट, जदों उन्होंने लाइक मैनू मेकअप आर्टिस्ट रेडी किया, मैं वैनिटी जो बाहर आई तो मैं कारस सल सर मिले, उन्होंने लुक टेस्ट करवाना सीगा, वो कहंदे ना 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 यंग लुक आ रही है, इन्हों वापस वैनिटी लैके जाओ, इन्हों का थोड़ा जहा चेंज करो, गुत की हुई सी उन्होंने खोल के इन्हों का हेयर बन करो, और थोड़े जहा डार्क सर्कल्स होर बधाओ, मेकअप थोड़ा जहा डार्क करो, मतलब ये बड़ा फनी जहा मोमेंट से, एंड एवरीबॉडी वॉज लाइविंग के यार यंग लग रही है, मदर यंग लग रही है, बट ओवरऑल बहुत वधिया एक्सपीरियंस से। अपने चैनल के जरिए अगर दर्शकों को कुछ कहना चाहते हो फिल्म के बारे की कहना चाहोगे? ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल लाइक आई वुड लाइक टू थैंक पंजाब प्लस टीवी, और ऑडियंस को मैं यही कहना चाहवागी कि बहुत बहुत ज़्यादा अच्छी मूवी है, लाइक बींग अ यंगेस्ट सबनों देखनी चाहिए है, और ठीक है सारे थोड़ियाँ अपने इस एज लैवल बचकानिया हरकत करते हैं, सारे ही करते और सारे ही लाइक अपने आप में इस मूवी ना रिलेट भी जरूर करेंगे, बट आई मस्ट से के मस्ट वॉच मूवी, बहुत वधिया, फुल ऑफ एंटरटेनमेंट, फुल ऑफ ऑर्गेनिक सिनेमा। थैंक यू सो मच और बेस्ट विशेस फिल्म दे लिए। थैंक यू।
सो फिल्म मित्रां दा चलिया ट्रकनी फाइनली सिनेमा घरां दे विच रिलीज़ हो चुकी है। इस फिल्म दे विच डेब्यू सॉन्ग देने वाले हमराज इस वेले अपने नाल सोना दे नाल खास गलबात करेंगे। सब तो पहले तो सत श्री अकाल जी और बहुत बहुत मुबारकबाद तुहानू तुहाडे सॉन्ग दे। सत श्री अकाल जी, बहुत बहुत प्यार, बहुत बहुत सत्कार। मैं चाहूँगी कि सब तो पहला गीत दी दो लाइना हो जाए। गीत बोल इस तरह नहीं जी, डिगे अथरू ने मोरा दे, डिगे अथरू ने मोरा दे, चन कमली दे से दा कोठे चढ़ गया हो रे, कोठे चढ़ गया हो रे। बहुत ही प्यारी आवाज़ है, थोड़ी सुकून देने वाली आवाज़ है। सो इस फिल्म का हिस्सा बनने का सबब किस तरीके दे नाल बने? फिल्म का हिस्सा बनने का सबब तुसी कह लो भी एक पांच साल की मेहनत ला लो, क्योंकि रिदम बॉयज़ नाल असी पांच साल तो जुड़े हुए हैं जी। तो वो जिवें कहिंदे ने भी अंबी नूं बूर पै गया, हुण पिया बूर जाके किते। तो मैं तहे दिलों शुक्रिया करदा हां कारज गिल भाजी का, जतेंद्र शाह भाजी का, तो अमरिंदर गिल भाजी का, तो सारी टीम का जिन्होंने मेरे ते विश्वास किया। तो एड्डा वड्डा सुभाग मैनू बख्शिया कि भाई तेरी ये जिम्मेवारी है तो तू इस निभाना है। तो मैं उस परमात्मा का शुक्र करदा कि मेरे तो जिन्ना हो सकया मैं 100% देने की कोशिश की है। इस मुकाम तक पहुँचने लिए कितनी स्ट्रगल रही है? ऑब्वियसली मैम स्ट्रगल बहुत रही है, सुपने भी सीगे, मेहनत भी की है, तो वह जरूरी भी हैगी है एक स्ट्रगल रहनी एक बंदे दी इतों तक पहुँचने लिए, क्योंकि ये प्लेटफॉर्म ही एडा वड्डा मैम कि जिमें कह लो थोनू बहुत कड़िया चो निकल के आना पैंता, बहुत टेस्ट दे के आने पैंते हैं इतों तक पहुँचना पैंता। तो वो तराशण का काम मैनू रिदम बॉयज़ ने ही किया, मैनू इन्होंने ही तराशिया, इन्होंने ही निखारिया, जिमें कह लो एक प्रोडक्ट तैयार किया, वो पर्दे पिछे रह के एक प्रोडक्ट तैयार किया। तो तुहाडे सामने अज रूबरू होया तो वो इन्ना वधिया हुंगारा मिलिया ऑडियंस तो, ते मैं भी बड़ा शौक सी ये देख के कि मतलब ऑब्वियसली पहला गीत होना तो मन दे विच डर होना, तो उत्तों प्लेटफॉर्म एड्डा वड्डा, अमरिंदर गिल भाजी की फिल्म ऑब्वियसली एड्डा वड्डा फैन बेस उन्हां दा, तो मैनूं ऐसी कितने कितने कोई नाराजगी ना हो जाए, हर एक दे दिल विच वस सकीए, इदां दा कुछ कर दीए। सो आप कह सकते हैं कि रिदम वॉइस जो है वो एक होर हीरा देन जा रहे हैं म्यूजिक इंडस्ट्री नूं। मैं मेरे परमात्मा की कृपा जी, देखो परमात्मा सब दे मेहनतां नूं भाग लावे, मेरी ये कोशिश रहेगी, मेरी ये जिम्मेवारी रहेगी कि जिन्ना मैं दे सकां, जिन्ने मेरे इनपुट्स होणगे ते जिन्ना मेरे तो अगे चाहणगे भी इन्ना देना है, मैं उन्ना देने की कोशिश करा, उस तो वध के देने की कोशिश करा, हमेशा ही कोशिश रहेगी मैम। जाते जाते फिल्म के बारे की कहना चाहोगे? फिल्म सारे जने जरूर देख के आए, थोड़े नज़दीकी थिएटर्स दे विच फिल्म लग चुकी है, बहुत ही वधिया कॉन्सैप्ट, बहुत ही डिफरेंट कॉन्सैप्ट है। रिदम बॉयज़ की पहचान तो जरूर है कि हर वक्त हर वेले जो भी यह फिल्म लैके आते हैं तो इन्हों का कॉन्सैप्ट बहुत ज़्यादा वक्रा होंगे। इस बार का कॉन्सैप्ट बहुत वक्रा है, म्यूजिक की गल की गई है, मुहब्बत की गल की गई है, ड्राइवर की गल की गई है, जो फिल्म का नाम है मित्रां दा चलिया ट्रक नहीं, तो तुम जरूर देख के आनी हो तो थोड़ा बहुत दिल में सुकून मिलेगा, अपनी फैमिलीज़ नाल अपने फ्रेंड्स नाल जरूर देख के आओ। शुक्रिया गलबात लिए और बेस्ट विशेस, थैंक यू सो मच। सो फिल्म बहुत ही सोहनी है, ट्रकों वाले की जिंदगी पर आधारित फिल्म है, तो इसी फिल्म की स्टारकास्ट जिन्हों के नाल आप फिल्म के बारे खास गलबात की, अपने अपने एक्सपीरियंस उन्होंने वालों साढ़े नाल सांझे किए गए हैं। सो अगली बार फिर हाजिर होवांगे किसी नवी फिल्म के नाल, तद तक लिए देखते रहो चैनल पंजाब प्लस टीवी।